औरत जो खुद को ऑप्शन क्वीन कहा करती थी। लोग उसे सी वोल्फ ऑफ स्टॉक मार्केट कहा करते थे, जिस पर सेबी ने 6 फरवरी 2025 को बैन में लगा दिया। अस्मिता पटेल लाखों लोगों को ट्रेडिंग सिखाने का दावा करने वाली, जिनकी कंपनी अस्मिता पटेल ग्लोबल स्कूल ऑफ ट्रेडिंग, जो महंगे कोर्स बेचा करती थी और कहती थी क्विट योर जॉब, टेक अ लोन एंड बिकम मिलियनर। सेबी के मुताबिक ये सब किया जा रहा था बिना किसी गवर्नमेंट इंटरफेरेंस या रजिस्ट्रेशन के। लोग अपनी सेविंग्स लगाकर लोन लेकर इनकी स्ट्रैटेजीज फॉलो कर रहे थे, जिसका नतीजा भारी नुकसान ही निकला। सेबी का कहना है कि उन्होंने 53 करोड़ की समथिंग रुपए को जब्त कर लिया है और इन सभी को ट्रेडिंग से बैन कर दिया है।